अस्सलाम वालेकुम जी। ये वाशिंग मशीन है सैमसंग की 8 kg। ये पाकिस्तानी भाइयों के लिए जो पाकिस्तान बिल्टी करवाना चाहते हैं। कुछ दोस्तों की रिक्वेस्ट थी कि हमें वो मशीन चाहिए जो साफ़ सुथरी और नई हो। ये जेन्युइन कंडीशन में है, बिल्कुल कोई रिपेयर नहीं है। आज सऊदी कस्टमर के घर से लेके आए हैं। वेबर टेक्नोलॉजी कंपनी सैमसंग है। मॉडल नंबर इसका इधर होगा। ये फुल है। ये तकरीबन पाकिस्तानी जो सूट होते हैं तकरीबन ये 10 के करीब डाले हुए हैं, लेकिन कोई वाइब्रेशन नहीं है, बिल्कुल कोई साउंड नहीं है। नहीं, एक दो बारी हो फिर तो ठीक है ना। अभी जो स्पीड इसने पकड़ी है अभी फुल तो नहीं है, लेकिन मीडियम है। मेरे ख्याल में 600 RPM तक कोई वाइब्रेशन नहीं है। बेशक आप कप चाय का रखें यहाँ पे, फिर भी वाइब्रेशन नहीं महसूस होगी। हम वारंटी देते हैं, मनी बैक 15 डेज़ और 2 महीने की सर्विस वारंटी देते हैं। उसके बाद भी हम इंशाल्लाह लो प्राइस में काम करते हैं अगर कंप्लेन आ जाए। जी अभी ख़त्म हो गया इसका स्पेन जो है ना। वीडियो में देखें जी, बिल्कुल नीट एंड क्लीन।